हे भरत वंश की गरिमा के प्रतीक, हे कुंती पुत्र अर्जुन, आज रणभूमि में तुमने मेरे स्नेह और अपनी वीरता के प्रति मेरे अटल विश्वास के सारे ऋण चुका दिए। ये वीरता नहीं, कायरता थी पितामह। कायरता थी कि मैंने शिखंडी के पीछे खड़े होकर आप पर बाण चलाए। धिक्कार है इस अर्जुन पर, धिक्कार है मेरे गांडी पर। ये सारे बाण जो आपके शरीर से जोकों की भांति चिपके हुए आपका लहू पी रहे हैं, ये मेरे हैं पितामह, ये मेरे हैं। मैं इस अपराध के लिए अपने आप को कभी क्षमा नहीं करूंगा पितामह, कभी क्षमा नहीं करूंगा। बाल को जैसी बातें ना करो पुत्र। शिखंडी मेरा भाग्य और तुम्हारा व्यू था। क्या योद्धा ढाल का प्रयोग नहीं करते पुत्र? शिखंडी तुम्हारी ढाल था पुत्र, और मैं उस ढाल को तोड़ने में सफल नहीं हो सका। इन दामों तो मुझे बहुत महंगी पड़ेगी पितामह, बहुत महंगी पड़ेगी। विजय जिन दामों मिले सस्ती होती है पुत्र, सस्ती होती है। और इन आंसुओं को बचाओ पुत्र अर्जुन, कि युद्ध अभी समाप्त नहीं हुआ है। अरे वत्स, ये भी तो सोचो कि स्वयं मैं भी तो इच्छा मृत्यु का कवच पहनकर इस रणभूमि में उतरा हूं। क्या किसी योद्धा को ऐसा कवच पहनकर रणभूमि में उतरना शोभा देता है? किंतु मैं इस कवच को उतार कर फेंक भी तो नहीं सकता था अर्जुन। मेरा ये कवच हस्तिनापुर के भविष्य से जुड़ा हुआ है। इसीलिए तो कल रात मैंने ये बताया कि शिखंडी को ढाल बनाकर मुझसे युद्ध करो, कि हम दोनों का पलड़ा बराबर हो जाए। मेरे पास इच्छा मृत्यु का कवच और तुम्हारे हाथ शिखंडी की ढाल, और जब पलड़ा बराबर हो गया तो तुमने मुझे परास्त कर दिया। नहीं। और मैं ये पराजय पाकर धन्य हो गया पुत्र, क्योंकि मेरी पराजय ने हस्तिनापुर की सुरक्षा का मार्ग खोल दिया है पुत्र, खोल दिया है। नहीं पितामह, नहीं। इसलिए रोकर अपनी विजय का अपमान ना करो। अपने शिविर में जाओ पुत्र और विश्राम करो, कि कल तुम्हें फिर युद्ध करना। मैं यहां तुम्हारी दी हुई शैया पर लेटा लेटा तुम्हें विजय श्री की ओर जाता देखकर हर्षित होता रहूंगा पुत्र। आज तक तो तुम अपने पितामह से युद्ध कर रहे थे, किंतु कल तुम्हें अपने गुरु से युद्ध करना है। उनसे भी इतना जी लगाकर युद्ध करना पुत्र, कि वे भी ये सोचने लगे कि तुम्हारे जैसा शिष्य पाकर वे धन्य हो गए। तुमसे परास्त होकर वे भी तुम्हें विजय श्री का आशीर्वाद देंगे मेरी ही बात, जैसे तुमसे परास्त होकर मैं तुम्हें दे रहा। नहीं पितामह। अपने हाथों से कहो पुत्र, कि वो मेरे हाथों की ओर से तुम्हारे आंसू पोंछ दे।
आयुष्मान भव पुत्र, विजयी भव।